हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ आई ई एंड ई वाई वर्ड्स। इन तीनों का साउंड सेम होता है लॉन्ग ई। सम वर्ड्स ऑफ आई ई साउंड, उसमें से हैं चीफ, ब्रीफ, नीस, फील्ड, बिलीव, ईल्ड, फियर्स, पीस। आप जब भी इनको बोलेंगे आप फील करेंगे कि लॉन्ग ई, बड़ी ई का साउंड आता है। सम वर्ड्स ऑफ ई आई साउंड: सीलिंग, ईदर, रिसिप्ट, डिसीव, प्रोटीन एंड कैफिन। सम वर्ड्स ऑफ ई वाई साउंड: कीज, वैलीज, मनी, हनी, monkey, donkey, turkey and chimney. Thanks for watching.